ये भैया मेरे पास टीवी लेके आए हैं नोएडा से। आप इनसे पूछिए कैसा रेस्पॉन्स है यहाँ पे टीवी कराने का। ये 105 नंबर दुकान है और वहाँ तो बहुत ज़्यादा पैसे बताए थे हमारे टीवी के, और यहाँ तो आपका ये बिल्कुल बहुत ही अच्छी तरीके से ठीक कर दिया और बहुत कम पैसों में किया है। क्वालिटी भी निकल गई, पहले इतनी क्वालिटी नहीं थी। अब ये देखो इतना बढ़िया टीवी चल रहा है इनका। ये नोएडा से आए हैं भैया, इनका टीवी हमने सही करा है। तो आप आइए 105 नंबर लाजपत राय मार्केट, ठीक है ना, और एक बार ज़रूर मौका दीजिए।